Passed out, staring at the ceiling, talking to my demons. That's for a reason why I feel the way I'm feeling. If I'm the one who cheated on the sex without no meaning, I like to keep a heart safe for mine stop beating. Now I try so hard to stay medicated so I don't have to face the wrong I've done. No. I take these earnings, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Anxiety, it keeps me on the edge, close to jumping off this ledge. I sit perfectly in my head since you've been gone. हेलो फ्रेंड्स, खम्मा गनी और नमस्कार दोस्तों। बहुत दिनों से मेरे पास एक विस्की की डिमांड आ रही है कि मैं इस विस्की को अपने चैनल पे रिव्यू करूं और अनबॉक्स करूं, लेकिन होता क्या है दोस्तों, सम टाइम प्रॉब्लम अराइज रिगार्डिंग अवेलेबिलिटी ऑफ विस्कीज। राजस्थान के अंदर जो सारी विस्कीज है, सारे ब्रांड्स है, वो अवेलेबल नहीं हो पाते हैं। बट थैंक्स टू माय नेबर हरियाणा की गुड़गांव के अंदर वो विस्कीज अवेलेबल हो जाती है, और जयपुर से गुड़गांव का जो डिस्टेंस है वो भी ज़्यादा नहीं है। तो यारी दोस्ती प्यार व्यवहार के अंदर जो बॉटल्स है वो तो अरेंज हो ही जाती है। और वहां से लेकर यहां तक जिस विस्की ने आज सफर तय किया है और जिस विस्की का आज हम रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग करेंगे वो है स्टार वॉकर अल्ट्रा प्रीमियम ब्लेंडेड विस्की। और इसी विस्की के साथ स्वागत करता हूं मैं आप सब लोगों का व्हील्स ऑफ विस्की के आज के इस एपिसोड में। स्टार वॉकर एक ब्लेंडेड विस्की है और ये एक इंडियन ब्रांड है, ये भारतीय ब्रांड है और ये नॉन मोलाशिस बेस्ड विस्की है। मोलाशिस का इस्तेमाल नहीं किया गया है इस विस्की को बनाने के लिए। इसके ऊपर लिखा हुआ है अल्ट्रा प्रीमियम विस्की। ये जो नेम है इसका मतलब ये है कि ये विस्की, आप इस विस्की को कंपेयर कर सकते हैं किसी भी एंट्री लेवल स्कॉच के साथ, बिकॉज जो रेगुलर विस्कीज आती है इंडिया में और जो एंट्री लेवल स्कॉच आती है उसके बीच का जो स्पेस है वहां पे आप इसको लोकेट कर सकते हैं। और जो कंपनी इसको मैन्युफैक्चर कर रही है उसका नाम है ओएसिस ग्रुप ऑफ कंपनीज। दोस्तों ये वही कंपनी है जो बनाती है ऑल सीजन विस्की, जिसका की ऐड करते हैं संजू बाबा। और ऑल सीजन विस्की भी मार्केट के अंदर बहुत ही अच्छा खासा कर रही है, बहुत ही अच्छा खासा रेस्पॉन्स है इस विस्की का। और इसके जो मेन कॉम्पिटिटर हैं मार्केट में वो है रॉयल स्टैग और इंपीरियल ब्लू जैसे ब्रांड। अब बात करते हैं स्टार वॉकर विस्की की। स्टार वॉकर विस्की की जो ब्रांडिंग है और जो मार्केटिंग है उस पर कंपनी ने बहुत ही अच्छी तरीके से रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया है। और हालांकि जो ब्रांड है ऑलरेडी 12 इंटरनेशनल अवार्ड्स हैं उनको जीत चुका है। कई स्टेट्स में अवेलेबल है और कई स्टेट्स में अवेलेबल नहीं है, जैसा कि मैंने आपको पहला भी बताया था कि जयपुर में, राजस्थान में अवेलेबल नहीं है, बट ये अवेलेबल है हरियाणा में। चलिए अब अनबॉक्स कर लेते हैं स्टार वॉकर अल्ट्रा प्रीमियम ब्लेंडेड विस्की को। इसका जो बॉक्स है, इस बॉक्स से ऐसा लगता है कि इसके अंदर 750 ml नहीं बल्कि अप्रॉक्स 2 लीटर की जो बॉटल है वो होगी, बिकॉज जो बॉक्स है वो बहुत ज़्यादा बड़ा बॉक्स है और छोटा सा एक विंडो बना हुआ है जिसके अंदर जो बॉटल है वो अपीयर होती रहे। इसको टोटल 12 अवार्ड्स मिल चुके हैं। वो सारे 12 अवार्ड्स यहाँ पे मेंशन है, जो मेडल्स इसने जीते हैं वो यहाँ पे मेंशन है। क्रीम कलर और टोटल ब्लू के अंदर कॉम्बिनेशन में बॉक्स बनाया गया है। इस बॉटल को खोल लेते हैं। एक प्रीमियम ग्लास इसके साथ आया है, आप लोग ग्लास दिखा देता हूँ मैं। बहुत ही अच्छा और बेहतरीन ग्लास है, ओल्ड फैशन नहीं कह सकते हैं बट यूनिक ग्लास है। मेरे को ग्लास बहुत अच्छा लगा, इसकी जो शेप थी वो शेप बहुत अच्छी लगी है। ग्लास को थोड़ा साइड में रख लेते हैं, आते हैं बॉटल पे। इसके बाद हम ये जो बॉटल है उसको निकाल लेते हैं, बॉक्स को हम साइड में रख लेते हैं। टोटल राउंड शेप की जो बॉटल है, जैसे आपकी 100 पाइपर्स की बॉटल आती है वैसी बॉटल आती है स्टार वॉकर की। 12 इंटरनेशनल अवार्ड्स जो इसने जीत रखे हैं वो इसके ऊपर मेंशन है। उसके अलावा विस्की के अंदर कितनी अल्कोहल बाय वॉल्यूम है वो चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है, 42.8%। इसका जो क्रीम कलर है वो बहुत अपीलिंग है। बेसिकली आपका जो टीचर्स हाईलैंड क्रीम है उसकी पैकेजिंग ऐसे आती है। और चलिए इसको अब अनबॉक्स कर लेते हैं। यहाँ पे छोटा सा स्पेस होता है, उसको हमको टीयर करना होता है और ये इसकी जो पैकिंग है वो पैकिंग अपने को खोलनी है और उसके बाद ये जो बॉटल है वो ओपन हो जाएगी। तो ये थी अनबॉक्सिंग स्टार वॉकर विस्की की।
चलिए इस विस्की को ग्लास के अंदर पोर कर लेते हैं और चेक करते हैं कि आखिर इसके नोजिंग नोट्स और टेस्ट रिव्यू आखिर क्या बोल रहे हैं। हालांकि इस विस्की का बहुत ज़्यादा मैंने नाम सुना हुआ है, बट कई बार ऐसा होता है ना कि नाम बड़े और दर्शन छोटे। तो देखते हैं कि इसका जो नाम है वो नाम ही बड़ा है या फिर इसके जो हमें दर्शन मिलेंगे वो भी बड़े मिलेंगे। सबसे पहले दोस्तों कलर की बात कर लेते हैं। कलर इस विस्की का डीप गोल्ड कलर है, जैसा कि आपको दिख रहा है मेरे इस ग्लास के अंदर। और इसकी अब नोजिंग चेक कर लेते हैं कि आखिर नोजिंग क्या बोल रही है स्टार वॉकर विस्की की। दोस्तों और पार्ट तो बिल्कुल भी नहीं है विस्की, और इसके अंदर से मेरे को वुडी नोट्स आ रहे हैं, स्पेशली बर्न्ट वुडी नोट्स। ये परफेक्ट वर्ड रहेगा इसके लिए। और मॉल्ट्स और ग्रेन्स दोनों के कॉम्बिनेशन से ये विस्की बनी हुई है, बट एज कंपेयर टू मॉल्ट्स मेरे को जो ग्रेन्स है उनका ज़्यादा नोट्स आ रहा है। हालांकि बहुत ही फेंट नोट्स मेरे को जो मॉल्ट है उनके भी आ रहे हैं, बट ज़्यादा डोमिनेट तो जो ग्रेन्स है वही कर रहे हैं। अदर देन मॉल्ट्स इसके अंदर जो माइल्ड स्मोक है उसके भी मेरे को नोट्स मिल रहे हैं। उसके अलावा मैं इसके अंदर जो हनी है उसके भी नोट्स फील कर पा रहा हूं। बंच ऑफ फ्रूट्स और जो फ्रूटी फ्लेवर है वो तो फॉर श्योर मेरे को इस विस्की के अंदर से मिल रहा है, वुडी ऑल्सो। और इस प्राइस रेंज के अंदर दोस्तों मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि जो स्मूथनेस है, स्मूथनेस इस विस्की के अंदर से मिली है मुझे, वो स्मूथनेस मेरे को फील कराई है इस विस्की ने। तो आप आपके फ्रेंड्स के साथ जब भी ड्रिंक करते हैं, या बेसिकली जो हम इंडियंस हैं हम सर्च करते हैं विस्की के अंदर स्मूथनेस की, और स्मूथनेस ही मेरे को इस विस्की के अंदर से मिली है। और उसके बाद जब आप इसको थोड़ा बहुत ड्रिंक करेंगे, थोड़ा बहुत आप इसको रोटेट करेंगे माउथ के अंदर, तो आपको इसका जो स्मूथनेस है वो इजीली फील हो जाएगा। स्मोक का भी फ्लेवर जितना मुझे नोजिंग नोट्स पे थोड़ा कम मिला था, बट मैंने जब इसको टेस्ट किया तो इसका जो स्मोक फ्लेवर है वो थोड़ा बहुत मेरे को एनहेंस हुआ है, वो थोड़ा बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है, ज़्यादा बेहतर से मैं फील कर पाया हूँ जब मैंने इसको ड्रिंक किया है। और अगर मैं बात करूँ बॉडी की, तो बॉडी इस विस्की की मीडियम बॉडी है, और आफ्टर टेस्ट इस विस्की का रहेगा स्पाइसी। चलिए अब थोड़ा बहुत वाटर ऐड कर लेते हैं इसके अंदर और चेक करते हैं क्या कुछ चेंजेस आते हैं इस विस्की में। देखिए दोस्तों चेंजेस फॉर श्योर आए हैं, बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है, बट जो चेंज जिस चीज़ में आया वो है स्मूथनेस में। इजीली गले से आपके बिल्कुल डाउन जा रही है, पहले भी बहुत इजी थी बट अब बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो गई है, स्मूथ से स्मूथेस्ट हो गई है, और आपको एक वेलवेट टच देगी जब आपके गले के नीचे से ही उतरेगी। तो पानी के साथ जब मैंने इसको लिया है, पानी के साथ जब मैंने इसको चेक किया है, तो इसका जो फ्लेवर है और बाकी चीज़ें हैं वो भी थोड़ी थोड़ी एनहेंस हुई, बट सबसे ज़्यादा जो मेरे को फ़र्क महसूस हुआ है वो हुआ है स्मूथनेस के अंदर। बात कर लेते हैं प्राइस की। प्राइस इस विस्की की है 850 रुपीज़ हरियाणा के अंदर, और अल्कोहल बाय वॉल्यूम रहेगा इस विस्की का 42.8% फॉर 750 ml क्वांटिटी। और अगर हम बात करें कि कौन सा चखना बेस्ट रहेगा इस विस्की के साथ, तो आप इस विस्की को ट्राई कर सकते हैं मसाला पनीर भुर्जी और मिक्स सैलेड ऑफ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल। हो गया भाई, कंप्लीट हो गया है। मेरा मतलब यह है कि जो आज का रिव्यू है वो कंप्लीट हो गया है। बट जाने से पहले दोस्तों मैं एक बात आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा
कि अब इंडिया के अंदर बहुत सारे जो ऑप्शंस है विस्कीज के वो खुल गए हैं, पहले की तरह नहीं कि बहुत ही लिमिटेड ब्रांड्स है मार्केट में। तो आप लोगों को भी नए ब्रांड्स को एक्सप्लोर करना चाहिए, चेक तो करिए यार कि नई चीजें मार्केट में क्या आ रही है, कितनी क्वालिटी की चीजें मार्केट के अंदर आ रही है। एंड आई होप कि आपको जो आज का रिव्यू है वो भी पसंद आया होगा, और जिन विस्की लवर्स ने अब तक स्टार वॉकर विस्की को चेक नहीं किया है तो इसको चेक करना बनता है यार, आप इस विस्की को एक्सप्लोर करिए। मैं पर्सनली रिकमेंड कर रहा हूं कि विस्की मेरे को बहुत ही अच्छी लगी है, और वैसे भी जो वीकेंड है उसका आगाज हो गया है, मौका भी है, दस्तूर भी है। और इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाजत लेना चाहूंगा, टाइम टू से गुड बाय। और फॉर मोर विस्की वीडियो सब्सक्राइब टू व्हील्स ऑफ विस्की, और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए हमारे इस चैनल को, जिससे कि बढ़ेगा प्यार और व्यवहार दोनों ही। बाय बाय, चीयर्स और खम्मा गणिसा।